Assalamu alaikum everyone. This is the continuation of the discussion related to the programming fundamental in C++. So we will be discussing about a little bit of fundamentals of C++, and then we will be seeing that what are the structuring while we write the program in C++. Furthermore, we will be seeing some of the data types we use while programming in C++. As well as some of the escape sequence, and finally concluding our discussion by looking into how we can take the inputs and output in our programming in C while programming in C++. So this is the basic structure of the whole C++ program. As we can see, we have different blocks here showing different steps that needs to be done before we start the programming. First of all, we have to include some pre-processor directives. Basically, the reason for using these pre-processor directives is that to include some of the factors or the source code that is important for the C++ program to use before it compiles the whole main code of your program. And then we have the next section related to the global declarations, that from where we can declare different types of variables that we require for our code. And then we have two different sections. The first one is the main function that is important for all of the programs that we make in our program codes. And the second one is the user defined functions. Let's say, for example, we have the name of the function as fun. So hopefully we'll be discussing in detail about these user defined functions. Basically, we have two different curly brackets that open and close, and whatever comes inside these brackets are the definitions, which are the local definitions related to these this main function, as well as statements relevant for for executing the program. Apart from that, we have opening and closing braces of a user-defined function, which is somehow similar in its structure as compared to the main function that we have. But this user-defined function can have any other name except for this main function. So this is the whole section that we will be discussing and breaking it up in different parts when we will be going into the discussion of this program. So basically, we discussed in the previous slide about using this sign, and we include these libraries to the C++ program where the compiler basically it tries to manage all those resources required to execute before it executes or compiles the main program that we have to run in C++ code. So basically, we have all types of functions and symbols necessary before we execute the main program residing in these type of iostream libraries or some other type of library that we include with the help of this hash sign. So basically, in this particular case, we have every library has its name. Let's say, for example, in this case, we have a iostream, which is used for maintaining the input and output sequences of and codes necessary for the compiler to execute. Apart from that, we already have had a discussion about this sign, which is very important in order to make the compiler understand that now it is trying to include or trying to incorporate some type of libraries into the routine. So in standard C++ header files, we have the extension of .h, but here in we don't have to write as. And then finally, we see that there is no such line termination after writing or including of these libraries into the system. So it makes a difference with the normal lines. Let's say, for example, if we have written something like cout, welcome to C++, in this particular case, we have to put this line terminator because in the output console, it will be changing the line. But here we can see that this is only for the compiler to initiate or initialize those libraries important for the compiler. So we don't need to have any type of
this semicolon sign after the end. So this is basically how we can tell. This is the basic method of writing or including these type of libraries. So after putting this hash sign, we write this word of include, and then we write the name of these header file names with dot h. So basically, this is one of the header file that we make use in including in all these C++ codes. So basically, the general syntax to include is the header file before we execute the whole line of code. Let's say now we have this different libraries. Like for example, यहाँ पे हमारे पास जिस तरह आप देख रहे हैं कि iostream.h की एक लाइब्रेरी है जिसे हम यूज़ करते हैं फॉर मल्टीपल रीजंस. सिमिलरली वी कैन आल्सो यूज़ दिस स्ट्रिंग लाइब्रेरी. सो व्हेनेवर वी ट्राई टू इंक्लूड सच लाइब्रेरीज, लेट्स से फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो हमने सी मैथ की लाइब्रेरी इंक्लूड की है, ये डिफरेंट ऑपरेशंस रिलेटेड टू द मैथ्स जो है वो हमें यहाँ पे उसकी फंक्शनैलिटीज देता है. अच्छा जी, यहाँ अब नेक्स्ट जो हमारी डिस्कशन होगी दैट विल बी अबाउट द डिटेल्स. जो हमने हेडिंग्स की बात की थी यहाँ पे C++ के प्रोग्राम में, जब भी हम कोई मेन फंक्शन बनाते हैं तो उसके बेसिकली दो डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे. सबसे पहला ये कि उसकी एक हेडिंग होती है और दूसरा उसका उसकी मेन फंक्शन की एक बॉडी होती है. सो लेट्स से इफ हम कंसिडर करते हैं ये एग्जांपल यहाँ पे, तो इस एग्जांपल में ये जो एंट मेन आपके पास लिखा हुआ नजर आ रहा है, सो दैट एंट मेन जो है दिस इज द हेडिंग ऑफ आर मेन फंक्शन, एंड वट एवर इज इन साइड दीज करली ब्रैकेट्स विल बी कॉल्ड एज द बॉडी ऑफ योर फंक्शन. अब यहाँ पे जो हेडिंग है बेसिकली उसको हम पहले डिस्कस कर लेते हैं कि हेडिंग के डिफरेंट पार्ट्स होते हैं. जब भी हम मेन फंक्शन लिखते हैं तो इसमें तीन इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसको हमने देखना ज़रूरी है कि सबसे पहले मेन जो एक हमने वर्ड कीवर्ड यूज़ किया है विच इज़ ऑलवेज फॉर द C++ प्रोग्राम, के हर प्रोग्रामिंग कोड के अंदर, हर C++ कोड के अंदर यू विल हैव दिस मेन फंक्शन. ऐसा नहीं हो सकता कि कभी भी हम कोई प्रोग्राम बनाते हैं और उसमें हमारे पास ये मेन फंक्शन जो है वो मौजूद ना हो. इसी के साथ साथ ये जो एंट है बेसिकली ये टाइप ऑफ फंक्शन है कि इस फंक्शन, हर फंक्शन की एक टाइप होती है. सो इस पर्टिकुलर केस में जो इसकी डेटा टाइप है दैट इज इंटीजर. अब ये डेटा टाइप होती क्या है ये हम इंशाल्लाह आगे जाके डिस्कशन इसको लेकर आएंगे. द थर्ड थिंग इज आर्गुमेंट लिस्ट. आर्गुमेंट लिस्ट जो है इस मेन फंक्शन को अगर किसी इनपुट की ज़रूरत है तो वो तमाम के तमाम पैरामीटर्स जो हैं वो हम यहाँ पे मेंशन करते हैं. सो लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको एग्जांपल की मदद से समझाने की कोशिश करूँ कि कंसिडर करें कि वी हैव दिस ब्लॉक हेयर, ठीक है, ये कोई भी एक फंक्शन है और यहाँ पे लेट्स से मैं इस फंक्शन का नाम मेंशन करता हूँ कि दिस फंक्शन हैज द नेम फॉर दिस टाइम विच इज मेन फंक्शन. सो इस फंक्शन का नाम जो है वो मैंने यहाँ पे मेन फंक्शन रख दिया. अब हर फंक्शन का एक इनपुट आर्गुमेंट होता है और एक आउटपुट आर्गुमेंट होता है. सो लेट्स से फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक इनपुट और एक आउटपुट है, तो इस पर्टिकुलर केस में यहाँ पे मैं कहता हूँ कि इस फंक्शन को एक वेरिएबल की जरूरत है जिसका मैं नाम दे देता हूँ वेरिएबल ए. दैट्स सो इस फंक्शन को एक इनपुट की जरूरत है जिसका मैंने ए नाम दे दिया. अब इस फंक्शन के अंदर कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, वी आर नॉट डिस्कसिंग कि अभी इस फंक्शन के अंदर क्या ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, लेकिन उसके बाद ये फंक्शन जो है वो आपको यहाँ पे एक आउटपुट देता है. उस आउटपुट का नाम हम रख देते हैं लेट्स से वेरिएबल बी. सो इसका मतलब ये हुआ कि व्हेनेवर वी डिस्कस्ड अबाउट दीज फंक्शंस, इनमें एक इनपुट होता है और एक आउटपुट होता है. अब यहाँ एक से ज्यादा इनपुट्स भी हो सकते हैं, एक से ज्यादा आउटपुट
इनपुट आउटपुट्स ये वेरी कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि हमेशा हर मेन फंक्शन में एक ही इनपुट हो और एक ही आउटपुट हो. ऐसा भी हो सकता है कि समटाइम्स व्हाट हैपन कि हमारे पास इनपुट तो है लेकिन कोई आउटपुट नहीं है यहाँ पे, ठीक है, विदाउट एनी आउटपुट जो है वो ये मेन फंक्शन काम कर रहा है. अब क्योंकि ये ए जो है वो हमारे पास एक वेरिएबल है, तो इस वेरिएबल की कोई ना कोई डेटा टाइप भी होती है. यानी मिसाल के तौर पे मैं ये कहता हूँ कि ये जो ए है इसकी एक डेटा टाइप है जो कि है इंटीजर डेटा टाइप. सो इट मीन्स कि ये जो फंक्शन है ये इनपुट के तौर पे इस साइड पे यहाँ पे एक इंटीजर ए जो है वो कंसिडर कर रहा है और उसकी टाइप है इंटीजर टाइप. इसी तरह जो आउटपुट है इस पर्टिकुलर केस में हमारे पास आउटपुट मौजूद नहीं है. सो बेसिकली इफ वी ट्राई टू अंडरस्टैंड कि जी किस तरीके से हमारे पास जो है वो ये डिस्कशन हम दोबारा से यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि वी हैव सम इनपुट विच इज दिस पर्टिकुलर टाइप. अब यहाँ पे हमने नाम नहीं लिखा उस वेरिएबल का कि ए है बी है, वी जस्ट बिकॉज ये हमारे पास मेन फंक्शन है, मेन फंक्शन में वी ऑलवेज राइट इंटीजर or whatever the type is, so most of the time we write int. और यहाँ पे हमने ये input argument list इसलिए खाली छोड़ी है कि यहाँ इसको किसी input की ज़रूरत नहीं है. So और इसकी जो body है वो हमने यहाँ as we discussed के second point है that is about the body of the function. तो इस body को हमने parenthesis के अंदर रख के ये जो भी हमने operation apply करने हैं, मिसाल के तौर पे ये जो हमारे पास line है, let's say for example हमने static backslash और static के साथ जो message print करवाया, print out the message, हमने ये discussion की थी कि जब भी हम इन symbols का इस्तेमाल करते हैं backslash static के अंदर जो भी हमने लिखा हुआ है, ये कंपाइलर जो है C++ का वो इस मैसेज को एग्जीक्यूट नहीं करता है. ये एग्जीक्यूशन लाइन नहीं है, ये कमेंट लाइन होती है कि फॉर द यूजर जो पढ़ने वाला है या जो डेवलप करने वाला है प्रोग्राम उसके लिए मैसेज यहाँ पे लिखा होता है कि आप नेक्स्ट जो पार्ट है उसमें क्या काम करने लगे हैं. सो बेसिकली ये जो कमेंटेड लाइन है ये कंपाइलर जो है वो रीड आउट नहीं करता या इसको कंपाइल नहीं करता ड्यूरिंग द कंपाइलेशन साइकिल. दूसरा जो यहाँ बॉडी में हमने काम किया वो सी आउट की एक कमांड है जिसका इस्तेमाल किया है और एक मैसेज प्रिंट करवाया है आउटपुट स्क्रीन पे कि वेलकम टू C++ और उसके बाद हमने लाइन को एंड कर दिया. एंड देन फाइनली वी कंक्लूड के जी रिटर्न जीरो के थ्रू हमने किस तरीके से जो है वो रिसोर्सेस को जो यूज कर रहा था कंपाइलर उसको फ्री किया. Finally, let's say for example, अगर मैं दो different statements हम यहाँ consider करते हैं. पहली statement में मैंने लिखा int main और bracket में मैंने लिखा void. So in this particular case, यहाँ पे जो void है, इसका मतलब यही है कि ये bracket के अंदर जो भी element आता है, हमने discuss किया था इससे पहले कि यहाँ पे हम जितने भी इस function के inputs इसको require हैं, वो inputs को यहाँ mention करेंगे हम. सो लेट्स से अगर मैं यहाँ पे void लिखता हूँ या इस ब्रैकेट को खाली छोड़ता हूँ जैसे दूसरे केस में, दोनों का मतलब यही होता है कि यहाँ पे हमारे कोई भी इनपुट्स इस मेन फंक्शन को इसकी जरूरत नहीं है इनपुट्स की इन ऑर्डर टू एग्जीक्यूट द फंक्शन. मिसाल के तौर पे अगर हम यहाँ पे देखें इस पूरे फंक्शन के अंदर इसमें कोई भी वेरिएबल यूज नहीं करना एज एन इनपुट इस मेन फंक्शन को, इसलिए हम भले यहाँ पे void लिखें या इस ब्रैकेट को एम्प्टी छोड़ दें, दोनों इक्विवेलेंट कंसिडर किए जाएंगे. अच्छा जी, नेक्स्ट अब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे बॉडी ऑफ द फंक्शन. बॉडी ऑफ द फंक्शन बेसिकली हमने इससे पिछली स्लाइड में डिस्कशन की थी कि एक होती है हेडिंग ऑफ द फंक्शन जिसमें हमने बात की थी कि हम इसको लिखते हैं कुछ इस तरीके से कि int main और फिर ब्रैकेट्स एम्प्टी रखते हैं और एम्प्टी ब्रैकेट्स का मतलब ये है कि हमारे पास कोई भी इनपुट पैरामीटर नहीं है. तो ब्रैकेट यहाँ पे बेसिकली आप समझ लें कि राइट हैंड साइड पे व्हाटएवर वी राइट इनसाइड दीज ब्रैकेट आर द इनपुट फॉर दिस फंक्शन और जो लेफ्ट साइड पे हम लिखते हैं वो इसके आउटपुट बेसिकली पैरामीटर्स होते हैं. तो नाउ वी आर डिस्कसिंग अबाउट द बॉडी ऑफ द फंक्शन. जो भी फंक्शन की बॉडी होती है, लेट्स से इस मेन फंक्शन की बॉडी है, हमने इससे पहले डिस्कस किया था कि इन कर्ली ब्रैकेट्स के दरमियान जो कुछ भी लिखा जाएगा दैट विल बी द बॉडी ऑफ योर मेन फंक्शन. सो लेट्स से फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल को देखूं तो यहाँ पे स्टार्टिंग ब्रैकेट आर फ्रॉम हियर एंड एंड ब्रैकेट्स आर फ्रॉम
ends here. So इसके दरमियान जो भी कुछ हम लिखेंगे वो तमाम की तमाम बॉडी कहलाएगी हमारे इस मेन फंक्शन की. अब इस बॉडी के अंदर दो डिफरेंट चीजें हमें नजर आएंगी. सबसे पहली डिक्लेरेशन स्टेटमेंट्स और दूसरी एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट्स. दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है कि जो डिक्लेरेशन स्टेटमेंट्स हैं, जैसे कि डिक्लेरेशन से मुराद ये कि हम कोई भी वेरिएबल जो है वो डिक्लेयर कर रहे हैं या उसको कोई वैल्यू असाइन कर रहे हैं, वहां पे हम इन स्टेटमेंट्स को कहेंगे डिक्लेरेशन स्टेटमेंट्स. के फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने एक वेरिएबल ए जो है वो असाइन किया है और उसकी मैंने एक वैल्यू दे दी 10. अब ये जो ए है इसकी डेटा टाइप जो है वो इंटीजर है. हमेशा याद रखिएगा कि जब भी हम C++ में कोई वैल्यू देते हैं या कोई वैल्यू असाइन करते हैं तो उसमें तीन डिफरेंट एलिमेंट्स हैं जिनमें जो हम नज़र में रखते हैं. सबसे पहली चीज़ ये कि उस वेरिएबल का कोई ना कोई नाम होगा. कि लेट्स से फॉर एग्जांपल इस पर्टिकुलर केस में वी कैन सी के जो वेरिएबल का नाम है वो यहाँ पे हमने ए रख दिया. इसी तरह हर वेरिएबल की एक वैल्यू होगी, तो वो जो इस केस में वैल्यू है दैट इज 10. So basically we can say that this 10 is the value and this A is the name, or name ke alawa hum isko label bhi keh sakte hain. So now we can see that every variable jo bhi hum bana rahe hote hain usme do cheeze humne dekhi. Pehli us variable ka naam hoga koi na koi aur uski ek khaas value hogi. Isi tarah जो भी वेरिएबल हम असाइन कर रहे हैं उसकी एक डेटा टाइप भी होगी. सो दिस इज द डेटा टाइप ऑफ दिस वेरिएबल ए. सो नेक्स्ट केस में एज वी कैन सी के हमारे पास वी आर सीइंग के जी ये जो बी है, बी भी एक दूसरा मेरे पास वेरिएबल है और ये जो वेरिएबल है बी इसमें बेसिकली इसकी डेटा टाइप भी मेरे पास इंटीजर है और इसकी जो वैल्यू है हमने वो रखी 2 और इसका जो लेबल या नाम है वो बी है. तो इसका मतलब ये हुआ कि हर वेरिएबल की हमारे पास एक वैल्यू होगी, उसका एक लेबल होगा और एक डेटा टाइप होगी. तीसरे केस में अगर मैं देखूं तो इस पर्टिकुलर वेरिएबल की मेरे पास वैल्यू नहीं है, इसका नाम है और इसकी इसका डेटा टाइप है. तो कहीं ना कहीं इसकी वैल्यू इस पूरे मेन फंक्शन के अंदर मैं खुद असाइन करवा रहा हूँगा. सो वी विल सी कि हम ये कहाँ पे असाइन करवाते हैं. इसी तरह एक और वेरिएबल मैंने इंटीजर सम, कि यहाँ पे ये जो सम मैंने नाम रखा उस वेरिएबल का और उसकी डेटा टाइप बता दी इंटीजर, लेकिन मैंने उसकी वैल्यू असाइन नहीं की जिस तरह मैंने ए और बी की वैल्यू असाइन की है. तो कहीं ना कहीं कोड में सी और ये जो सम का वेरिएबल है जो दोनों इंटीजर टाइप के हैं, इनकी कहीं ना कहीं हम वैल्यू जो है वो फाइंड आउट कर रहे होंगे. सो बेसिकली ये जो पूरा ब्लॉक है हमारे पास, ये पूरा का पूरा डिक्लेरेशन स्टेटमेंट का ब्लॉक कहलाता है, कि जहां पे हमने इंटीजर वेरिएबल ए बी सी असाइन किए हैं. एंड लेट्स से फॉर एग्जांपल, जस्ट फॉर द सेक ऑफ एग्जांपल, मैंने यहाँ पे डबल एक्स वाई लिखा हुआ है, लेकिन ये एग्जांपल में नहीं है. लेकिन जो डेटा टाइप है वो जरूरी नहीं है कि हर वेरिएबल की इंटीजर ही रखी जाए, बल्कि डबल या और जो डेटा टाइप हम आगे डिस्कस करेंगे वो डेटा टाइप भी रखी जा सकती है. दूसरा जो पार्ट है दैट इज अबाउट द एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट्स. इन एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट्स का मतलब यह है कि वो तमाम की तमाम असाइनमेंट नहीं है, बल्कि कोई ना कोई हम एग्जीक्यूशन करा रहे हैं. मिसाल के तौर पे यहाँ जो कमेंट करके मैंने लिखा हुआ कि प्रिंट आउट द मैसेज, इसका मतलब है कि वी आर एग्जीक्यूटिंग दिस लाइन एंड थ्रू दिस लाइन अब कंपाइलर जो है वो सी आउट के मैसेज के थ्रू जो है वो आपको यहाँ पे मैसेज प्रिंट करके दे रहा होगा, वेलकम टू C++. सो बेसिकली दिस इज एन एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट. इसी तरीके से ए इज इक्वल्स टू 10 इज अनदर असाइनमेंट स्टेटमेंट जो हमारे पास यहाँ पे. देन वी से कि हमने यूजर से इनपुट लिया है सी की वैल्यू, तो जो वैल्यू मैंने यहाँ पे असाइन नहीं की थी डिक्लेरेशन के टाइम पे वो अब मैं यहाँ पे यूजर से इनपुट ले रहा हूँ, बिकॉज सी इन इज द कमांड के जिसके थ्रू हम यूजर से इनपुट ले सकते हैं. अच्छा, दूसरी जो इंटीजर की कमांड थी दैट इज सम, तो वो जो सम की वैल्यू है, अब अगेन कंपाइलर को जरूरी है कि ये सी और सम की वैल्यू आपने अगर नहीं यहाँ पे दी जिस तरह आप ए और बी की वैल्यू दे रहे हैं, सी और सम की कहीं ना कहीं वैल्यू जो है अगर यूज हो रही है तो यू मस्ट गिव दोज वैल्यूज.
तो सी की तो वैल्यू हमने यूजर से इनपुट ले ली, तो कंपाइलर विल टेक दैट वैल्यू फ्रॉम द यूजर के जो भी उसने सी की वैल्यू एंटर की है. अब जो सम है वो सम बेसिकली टोटल है ऑफ ए प्लस बी प्लस सी. ए वी हैव ऑलरेडी असाइंड 10, बी की वैल्यू यहाँ से वो 2 ले लेगा और सी की जो वैल्यू है वो यूजर ने यहाँ पे पहले ही इस स्टेप से पहले जो है वो इनपुट कर दिए, तो वॉट एवर द वैल्यू जो यूजर यहाँ पे इनपुट करेगा वो सी की वैल्यू बन जाएगी. और इस तरीके से हम यहाँ पे जो सम की वैल्यू जो हमने यहाँ पे नहीं डिक्लेयर की थी वो कंपाइलर जो है वो यहाँ से कैलकुलेट करके आपको नेक्स्ट स्टेप में सी आउट जो सम है उसकी मदद से ये जो सम है इसकी टोटल वैल्यू आपको शो करके स्क्रीन पे दे देगा. ओके, सो इन दिस पर्टिकुलर स्लाइड वी विल बी डिस्कसिंग के जी जहाँ पे हमारे पास हमने प्रोग्राम के अंदर कुछ ऐसी डिटेल्स मेंशन करनी होती हैं जो कि कंपाइलर जब कोड को या प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता है तो उस एग्जीक्यूशन के टाइम पे उसने वो लाइंस जो कि एग्जीक्यूशन का हिस्सा नहीं बनानी होती. मिसाल के तौर पे लेट्स फॉर एग्जांपल वी हैव दिस कोड कि जहाँ पे वी स्टार्ट द कोड बाय फर्स्ट इनिशियलाइजिंग द प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव लाइब्रेरी आईओ स्ट्रीम जिसको हमने पहले डिस्कस कर लिया है. बट बिफोर दैट इफ यू कैन सी के यहाँ हमने दो डिफरेंट लाइंस में कुछ डिटेल मेंशन की है which is a program to print the string string welcome to C++ to the screen. Yani ab ye detail jo hai ye program se related koi bhi detail ho sakti hai, you can write anything here. Ab kyunki ye multiple lines mein yani ek se zyada lines mein, to jab bhi hame comment karna ho ek se zyada lines mein तो उसके लिए हम स्टार्टिंग और एंडिंग के लिए ये जो backslash asterisk है इसका इस्तेमाल करते हैं. तो द पॉइंट इज के फर्स्ट लाइन जहाँ पे ये स्टार्ट होगा वहाँ पे वी पुट दिस backslash asterisk और उसके बाद जो भी टेक्स्ट लिखा जाएगा वो तमाम का तमाम कमेंट कर दिया जाएगा फ्रॉम द कोड. और जहाँ पे अब ये एंड होता है उधर वी हैव टू राइट asterisk backslash. सो ऑल दीज टेक्स्ट जो कि हमने यहाँ मेंशन किया जो पिंक कलर में आपको नजर भी आ रहा है दैट विल बी ओमिटेड और कंपाइलर इसको कोड का हिस्सा नहीं समझेगा बिकॉज ये कोड की ना कोई कमांड है ना कोई इंस्ट्रक्शन है कंपाइलर के लिए बल्कि इस दो इन दो साइंस की वजह से जो यहाँ आपको नजर आ रहे हैं इसकी वजह से ये इस पूरे सेक्शन को कोड की एग्जीक्यूशन के टाइम पे इसको ओमिट कर देगा यानी स्किप कर देगा. सो बेसिकली जो रीज़न है कमेंट्स डालने का हमारे प्रोग्राम में वो ये है कि हम प्रोग्राम में जो प्रोग्रामर है या जो कोई यूज़र है हमारे प्रोग्राम का जो कि हमारे कोड को देख रहा है उसके लिए कन्वीनियंट हो टू अंडरस्टैंड आसान हो समझने के लिए कि आपने इस पर्टिकुलर कोड में या इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के सेक्शन में क्या काम करने की कोशिश की है. सो लेट्स से फॉर एग्जाम्पल वी ऑलरेडी डिस्कस के जी जब आपने एक से ज्यादा मल्टीपल लाइन्स की जब कमेंट डालना है तो यू हैव टू यूज दिस दीज backslash static symbols. लेकिन कुछ जगहों पे जैसे फॉर एग्जाम्पल इन दिस पार्ट ऑफ द कोड हमारे पास सिर्फ एक सिंगल लाइन है जिसको हमें कमेंट करना था वी आर नॉट गोइंग टू द मल्टीपल लाइन्स तो वहाँ पे हमने डबल बैक स्लैश का इस्तेमाल करते हुए सिर्फ एक सिंगल लाइन को भी कमेंट कर देते हैं. सिमिलरली टू दिस वन यहाँ पे भी ये जो सेक्शन है ये कंपाइलर एग्जीक्यूट नहीं करेगा दिस इज जस्ट फॉर द कमेंट के जी इसको कमेंट कर दिया गया है फ्रॉम द होल कोड. तो फ्रेंड्स दोनों में सिर्फ ये है कि यहाँ पे आप मल्टीपल लाइंस का जो भी टेक्स्ट है उसको कमेंट कर सकते हैं और इस पर्टिकुलर केस में सिर्फ ये एक लाइन का जो टेक्स्ट है उसको कमेंट करेगा. इसके बाद अगर आप कुछ और लिखेंगे जैसे फॉर एग्जांपल वी हैव रिटन दिस सी आउट स्टेटमेंट तो ये सी आउट जो है वो कंपाइलर के लिए एग्जीक्यूटेबल इंस्ट्रक्शंस बन जाएगी. सो नाउ वी डिस्कस की जी स्टेटमेंट्स दैट हैव नो इफेक्ट ऑन द एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोग्राम यानी ये वो स्टेटमेंट्स होती हैं कि जब प्रोग्राम एग्जीक्यूट किया जा रहा होता है तो उनका कोई इफेक्ट आपको कोड में नहीं नजर आएगा आउटपुट में. तो दैट इज व्हाई वी बेसिकली द रीजन इज के हमने यहाँ पे इसको कमेंट किया हुआ है. सो एज वी डिस्कस की जी कंपाइलर निगलेक्ट्स दीज कमेंट्स वेन ट्रांसलेटिंग द प्रोग्राम टू मशीन कोड यानी वी डिस्कस इन द अर्लियर लेक्चर्स के कंपाइलर जो है वो बेसिकली एक पूरे प्रोग्राम को मशीन कोड पे कन्वर्ट करता है
And the machine code is basically that code जो के machine को समझ में आती है ones and zeros की जो language है जो के end user या programmer को समझ में नहीं आती so basically compiler की responsibility होती है कि वो इस पूरे code को translate करता है machine code में so जब भी compiler इस पूरे code को machine code में translate करेगा तो ये जो commented lines हैं इनको वो consider नहीं करेगा machine code में convert करना या translate करना और उसकी reason यही है कि ये जो particular lines हैं ये सिर्फ और सिर्फ comment करने के लिए use होंगे अच्छा जी last point जो है हमारे पास comments can be placed before each of the functions and inside the function अब यहाँ पे सवाल ये आता है कि where we can put these comment lines तो आप program के किसी भी हिस्से में ये comment lines डाल सकते हैं before the function, outside the function और या फिर किसी function के अंदर भी जैसे for example we have put this comment before we start the code और इसके बाद ये दूसरा comment है यहाँ हमने main function के अंदर डाला हुआ है so basically अगर हम इस पूरे code का output देखें screen पे so you will not get this comment or this particular comment on the output screen आपको सिर्फ और सिर्फ C out की जो आपने ये statement print करवाई है welcome to C++ output screen पे सिर्फ वही print होती हुई नजर आ रही होगी अच्छा जी next जो हमारी discussion है that is we will be seeing a program और उस program के अंदर different जो sections हैं उनको हम one by one discuss करेंगे इंशाल्लाह so let's say we are saying कि ये कोई program है जिसमें we are printing a message called hello world so let's say for example in this case सबसे पहले हमने एक iostream की जो library है इसको include के कीवर्ड के थ्रू जो है वो अपने जो प्रोग्रामिंग कोड है उसमें इनिशियलाइज करवाया और इस पर्टिकुलर लाइब्रेरी के अंदर आईस्ट्रीम की वी हैव द डेफिनेशन ऑफ द सी आउट फंक्शन सो बेसिकली द सी आउट आईस्ट्रीम इज इंक्लूडेड इन दिस प्रोग्राम बिकॉज इट प्रोवाइड्स इंफॉर्मेशन टू द कंपाइलर अबाउट सी आउट फंक्शन यानी जो सी आउट का जो फंक्शन है ये एक बिल्ट इन फंक्शन है C++ के अंदर तो ये जो आईओ स्ट्रीम की जो लाइब्रेरी है इसके अंदर कंपाइलर को इस सी आउट फंक्शन की डेफिनेशन मिलेगी बिकॉज कंपाइलर को नहीं पता कि इस सी आउट का मतलब क्या है सो बेसिकली ये सी आउट की जो डेफिनेशन है या इसका जो मतलब है ये इस लाइब्रेरी के अंदर है सो इफ आई विल नॉट बी राइटिंग दिस लाइब्रेरी और अगर मैं इसको अगर मिसाल के तौर पर इंक्लूड नहीं करता तो कंपाइलर एरर देगा कि ये सी आउट जो है उसके क्या मीनिंग है सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि जो भी कमांड या स्टेटमेंट्स हम यूज कर रहे हैं उनकी जो रेलेवेंट लाइब्रेरीज हैं उनको इनिशियली इंक्लूड करवाना जरूरी होता है सो इफ यू मूव ऑन फर्स्ट ऑफ ऑल हमने यहाँ पे ये डिस्कशन कर ली है कि आईओ स्ट्रीम यहाँ पे हमने क्यों यूज किया एंड देन ये जो ब्रैकेट्स हैं ये जो पहला कर्ली ब्रैकेट है दैट इज शोइंग कि ये बिगिनिंग ऑफ द फंक्शन बॉडी है यानी ये जो मेन फंक्शन हमने बनाया है इसकी डिस्कशन हम पहले कर चुके हैं कि यहाँ पे ये इंट जो है वो इसकी रिटर्न टाइप होती है मेन जो है फंक्शन का नाम है और वॉइड लिखें या इस ब्रैकेट को खाली छोड़ दें इट मीन्स कि देर इज नो सच इनपुट पैरामीटर्स जो कि इस फंक्शन को रिक्वायर्ड है सो बेसिकली इस मेन फंक्शन की जो बॉडी है वो स्टार्ट और एंड होती है इस पैरेंथेसिस से so you can see ke ji function starts with this parenthesis and it ends the function with this parenthesis inside jo bhi hum cheez likhte hain wo kuch executable statements hoti hain kuch declarations hoti hain jo hum isse pehle discuss kar chuke hain so let's say for example agar humne yahan pe is body ya block ke andar jo hai wo pehli line likhwai c out hello world to as we discuss ke c out jo hai wo ek standard function hai basically जो कि आईओ स्ट्रीम की लाइब्रेरी के अंदर है और इसकी जो डेफिनेशन है वो ये है कि जहाँ पे भी कंपाइलर को ये सी आउट नजर आएगा उसके बाद इस कंपाइलर को जो है वो ये हमें सिंटैक्स के तौर पे ये लेस देन के जो साइंस हैं इनको इंट्रोड्यूस करवाना है और जो भी कुछ इन इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर लिखा होगा कंपाइलर उस मैसेज को लेकर आपकी आउटपुट स्क्रीन जो है वहाँ पे एज इट इज डिस्प्ले कर देगा उसके बाद वी हैव दिस रिटर्न जीरो व्हाई वी यूज दिस रिटर्न जीरो बेसिकली इन जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है हमारा उसकी जितनी भी रिसोर्सेज हैं वो तमाम की तमाम रिसोर्सेज जो हैं
वो टर्मिनेट करने के लिए हम इस रिटर्न जीरो का इस्तेमाल करते हैं बिकॉज जो भी हमने रिसोर्सेज हैं इन टर्म्स ऑफ मेमोरी या कंप्यूटेशन एफिशिएंसी वो तमाम की तमाम जो है विद द हेल्प ऑफ दिस रिटर्न जीरो जो है वो तमाम की तमाम जो फैसिलिटीज हैं उसको टर्मिनेट कर देगा ताकि कोई और प्रोग्राम या कोई और फैसिलिटी अगर उस सर्विस को यूज करना चाहती है ऑपरेटिंग सिस्टम की वो उसको यूटिलाइज कर सकती हो. सो बेसिकली यहाँ पे जो हमने मैसेज सी आउट के थ्रू प्रिंट करवाया है हेलो वर्ल्ड वो इस सी आउट के फंक्शन के थ्रू जो है वो आउटपुट स्क्रीन पे हमें प्रिंट होता हुआ नजर आता है. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये जो बैक स्लैश एन है इसका इस्तेमाल हमें पता होना चाहिए कि दिस पर्टिकुलर मैसेज इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास ये जो बैक स्लैश एन है ये चीजें कहलाती हैं एस्केप सीक्वेंस जिसको हम आगे आके डिस्कस भी करेंगे. इसका मतलब ये है कि आपके पास जो भी टेक्स्ट या स्ट्रिंग यहाँ लिखा हुआ है जहां पे भी कंपाइलर को ये बैक स्लैश एन नजर आएगा इसका मतलब है कि जो कर्सर है आउटपुट स्क्रीन पे वो नेक्स्ट लाइन की में शिफ्ट हो जाएगा और जो भी नेक्स्ट स्टेटमेंट अगर मौजूद है तो वो नेक्स्ट लाइन से स्टार्ट करेगा. इस बैक स्लैश एन की जगह हमने प्रीवियसली देखा कि वी कैन ऑल्सो यूज दिस कमांड विच इज कॉल्ड एंड एल यानी लाइन इज एंडिंग हियर सो कंपाइलर नेक्स्ट लाइन से जो भी काम है आउटपुट पे वो डिस्प्ले करेगा. तो इंस्टेड ऑफ यूजिंग एंड एल हम यहाँ पे बैक स्लैश एन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि स्क्रीन में कर्सर को नेक्स्ट लाइन में मूव करवा देगी.